ओए पीछे गेट है ना, पीछे का गेट। अरे बैक गेट आ रहा, बैक गेट क्यों? बैक गेट आ रहा, बैक गेट ना डरा, बैक गेट पीछे बढ़ा वो, हटा ले वो, रहने दे। बैक गेट के बढ़ा पड़े हो। लोडर की दिक्कत है, लोडर होता अरे बैक गेट यार के तो बड़ा भैया, बढ़ जाएगा ट्रैक्टर अब। बहुत बढ़िया। अरे सीधे तो कर ले स्टीयरिंग पहले। हल्के लगाइए, लगा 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 वो।